मोटी सुंदर सफेद बिल्ली ने फूलों का खेत बनाया। उसने खुद हल चलाया और पौधों को प्यार से पानी दिया। कुछ दिन बाद खेत रंग बिरंगे बड़े फूलों से भर गया। बिल्ली बहुत खुश थी। तभी एक बड़ा बंदर तलवार लेकर आया और फूलों को काटने लगा। बिल्ली डर गई और रोने लगी। उसने मोबाइल से पुलिस को फोन किया। थोड़ी देर में पुलिस आई और बंदर को पकड़कर ले गई।